हेलो गाइस, हमारे पास है ओला S1 Pro सेकंड जनरेशन, जो कि अभी कुछ दिनों से इसको सिर्फ 1.5 मंथ हुए हैं और ये कुछ ऐसा साउंड कर रही है, सुन सकते हो। ये इसका साउंड काफ़ी ज़्यादा था और अभी सिर्फ ये चली है 2800 किलोमीटर और अभी ये साउंड आना स्टार्ट हुआ है। तो हम इसकी बूट स्पेस खोल के देखते हैं। तो हमने देखा तो ये सारे नट जो लगे हैं यहाँ पे, ये वाले ये सारे ढीले हो चुके थे। इनको हम प्रॉपरली कस चुके हैं डबल से निकाल के। तो अब काफ़ी हद तक हमारी आवाज़ कम हो गई है, पहले इससे भी ज़्यादा आ रही थी। ये भी कस दिए, यहाँ के भी सारे नट कस दिए। अगर आपकी भी ओला में ऐसी आवाज़ आ रही है तो आप इनको एक बार ज़रूर कस लें, तब भी थोड़ा कम हो जाएगा साउंड। और ये पैनल बिल्कुल नहीं कर रहा, उधर का कर रहा है। और एक और इसमें प्रॉब्लम है, ये वाली इसका ये कवर है, इसके नट बेस ही टूट जाते हैं। इसमें 2 लॉक आती है, तो हमने इसका कुछ मैकेनिज्म मिला के ऐसी जुगाड़ कर दी है, इसमें होल करके और 2 बोल्ट और एक नट लगा दिया है, जिससे ये प्रॉपर है। अगर ये आपको जानना है तो कमेंट कर देना, मैं बता दूंगा। बाकी कुछ ऐसा है इसका एक्सपीरियंस। प्लास्टिक पैनल है, काफ़ी जल्दी बजने लग जाता है। अगर आपको कुछ सॉल्यूशन पता हो तो ज़रूर बताना कमेंट में।